हेलो दोस्तों, मैं शानू और मोमेंट एंटरप्राइज में आपका स्वागत है। भाई हमारे साथ जो एचपी का लैपटॉप लिए हुए हैं, इसका अनबॉक्सिंग करेंगे। उससे पहले भाई से बात कर लेंगे। नाम तुम्हारा? मेरा नाम है मनोजीत सेन। अच्छा, किसके लिए लेना चाह रहे हैं? ये मैं अपना स्कूल पर्पस के लिए थोड़ा अच्छा, काम शाम के लिए ले रहा हूँ। थोड़ा बहुत गेमिंग भी? गेमिंग भी अच्छा, तो खुद ही यूज़ करेंगे इसको? मैं यूज़ करूँगा ये। ठीक है, तो इसका अनबॉक्सिंग करते हैं। ठीक है, अच्छा, लीजिए। कलर पसंद आया आपको? हाँ, कलर मस्त है। ये है आपका एचपी का लैपटॉप। खोल के एक बार दिखा देता है। ठीक है, अच्छा, ठीक है। तो अगर आप लोग को भी इस तरह का कोई भी डिवाइस लेना है, लैपटॉप, स्मार्टफोन या कोई भी डिवाइस, तो आप आ सकते हैं शिव मंदिर मोमेंट एंटरप्राइज पे, या हमें कॉल कर सकते हैं 9832529165। थैंक यू।